तरफ से जय भीम। और मैं लोकेश कत्ल का भाई का बहुत बड़ा फैन हूँ। अगर आज लोकेश कत्ल की वीडियो नहीं बनाता तो आज मैं स्टेज पर नहीं होता। आज मैं पहली बार आया हूँ स्टेज प्रोग्राम पर। तो सभी भाइयों से मेरा निवेदन है कि मेरी शादी को गौर करके सुनाएं और एक बार ताली जरूर बजाएं। हेलो हेलो, अरे